हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों आज हम जानेंगे ब्लेंडर में जब हम कुछ ऑडियो इंपोर्ट करते हैं उसमें हम काफ़ी सारी प्रॉब्लम फेस करते हैं, उससे हम कैसे दूर करेंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ब्लेंडर में हम ऑडियो इंपोर्ट करके वहां से हम डायरेक्ट अपने सीन को बना सकते हैं और अच्छी खासी लुक दे सकते हैं और इजीली हम उसे का यूज कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ब्लेंडर में जब हम ऑडियो डालते हैं तो काफ़ी सारे लोग प्रॉब्लम फेस करते हैं। उसमें क्या होता है कि जब हम की फ्रेम का यूज़ करते हैं तो कभी कभी ऑडियो आगे निकल जाता है और की फ्रेम पीछे रह जाता है, तो समझ नहीं आता हम कहाँ से की फ्रेम स्टार्ट करें, कहाँ तक ख़त्म करें। ठीक है ना। तो इसमें काफ़ी सारे लोगों ने मुझे मैसेज किया हुआ है कि सर, जब हम ब्लेंडर में ऑडियो को ऐड करते हैं और जब मैं की फ्रेम डालना शुरू करता हूँ, यानी जैसे माउथ पे हमारा बंदा बोलने वाला होता है, उस टाइम जब मैं ऑडियो को प्ले करके वहाँ से मैं की फ्रेम को शुरू करता हूँ। ठीक है ना। तो जब मैं वहाँ से की फ्रेम को शुरू करता हूँ तो मैंने मानिए की फ्रेम को मैंने डाल दिया, फिर मैं प्ले करता हूँ तो ऑडियो आगे निकल जाता है या फिर ऑडियो पीछे रह जाता है। तो इसका क्या कारण है और इसे हम कैसे दूर करेंगे सर, आप मुझे बता दीजिए। जैसे कि यहाँ पे मुझे लवली पंकज जी ने मुझे फेसबुक पे लिखा हुआ है कि ब्लेंडर में म्यूजिक ऐड करता हूँ, उसके बाद की फ्रेम डालता हूँ तो उसमें म्यूजिक कट करता है। ठीक है ना। और यहाँ पे ये कहते हैं कि मेरा जो सिस्टम है काफ़ी स्लो है, तो प्लीज़ मुझे उपाय बताइए। ठीक है। तो यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ पे ब्लेंडर स्लो वर्क नहीं कर रहा है, ना यहाँ आपकी कोई सिस्टम स्लो वर्क कर रही है। ठीक है ना। यहाँ पे आपको बस एक छोटी सी चेंज करनी होती है जहाँ पे आप अपनी ऑडियो को सही कर सकते हैं। ठीक है ना। आप सोच रहे होंगे कि इतनी बातें बताने की क्या ज़रूरत है। ठीक है, इतनी बातें इसलिए बता रहा हूँ कि अगर इन सारे प्रॉब्लम में से आपने भी किसी एक प्रॉब्लम को अगर यहाँ पे फेस किया होगा तो आप उसे दूर कर सकते हैं। ठीक है ना। तो चलिए आज हम जान लेते हैं कुछ ऑडियोज़ के बारे में। ठीक है ना। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपकी ऑडियो किसी भी फॉर्मेट का क्यों ना हो, चाहे वो MP3 फॉर्मेट का हो या फिर वेब फॉर्मेट का। ठीक है ना। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे ऑडियो है, मैंने नाम लिखा हुआ, देखिए वेब फॉर्मेट। यहाँ पे आप देख रहे होंगे ना कि डायरेक्ट यहाँ पे वेब दिखाई दे रहा है, WFE। ठीक है ना, मेरे नाम से है। ठीक है ना। या फिर आप देखना चाहते हैं डायरेक्ट यहाँ पे प्रॉपर्टीज पे क्लिक करेंगे, उसके बाद से आपको यहाँ पे जस्ट डिटेल में जाना होता है। ठीक है ना। या फिर यहाँ पे देख सकते हैं आप टाइप ऑफ फाइल वेब साउंड। ठीक है ना, यानी WAV इस फॉर्मेट में है। ठीक है ना। एक MP3 फॉर्मेट का होता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे आपको सॉन्ग काफ़ी सारे मिल जाते हैं, लेकिन मैं जितने भी ऑडियो यूज़ करता हूँ मैं हमेशा वेब फॉर्मेट में ही यूज़ करता हूँ। ठीक है ना। देन आप MP3 में भी यूज़ करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है ना। अगर आप MP3 में कोई प्रॉब्लम फेस करते हैं तो आप मुझे कमेंट में कर सकते हैं। ठीक है ना। सो गाइज, इतने सारे सवाल आए हैं मेरे पास तो सोचा मैं इस पे वीडियो बना ही डालूँ। ठीक है ना। अब यहाँ पे एक और नाम से होगा, चलिए मैं यहाँ पे की टाइप करता हूँ। गुड, आप देख रहे हैं यहाँ पे MP3 फॉर्मेट में है, मैं इसका यूज करूँगा आज। ठीक है ना। तो मैं आपको सबसे पहले एक बात बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे हम ऑडियो को ऐड कैसे करते हैं। ठीक है ना। तो सिंपल सा काम होता है, आपको जस्ट यहाँ पे क्लिक करना है। ठीक है ना। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको जस्ट यहाँ पे जाना है वेव सीक्वेंस एडिटर में, बस आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। ठीक है ना जी। अब यहाँ पे आपको जस्ट ऐड का ऑप्शन आता है, ये मेरी ऑडियो ऑलरेडी एडेड है। ठीक है ना। यहाँ पे जस्ट ऐड का ऑप्शन आता है, आपको यहाँ पे साउंड पे क्लिक करना होता है। फिर जिस लोकेशन में आपका है, जैसे मेरा डेस्कटॉप पे है, डेस्कटॉप में यहाँ पे एक ब्लेंडर नाम का फोल्डर बना हुआ है, यहाँ पे जाऊँगा, जो भी ऑडियो में से सिलेक्ट करके यहाँ पे ऐड साउंड पे क्लिक कर दूंगा। ठीक है ना जी। अब यहाँ पे आपका ऐड हो जाएगा। अगर आपकी की फ्रेम बाई चांस कहीं गड़बड़ा जाती है, कहीं पे भी आपकी ऑडियो चली जाती है, तो आपको सेम काम है, आप अपनी कीबोर्ड में एन बटन को प्रेस कीजिए। मैंने एन प्रेस कर लिया, देखिए यहाँ पे जस्ट यहाँ पे विंडो ओपन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो स्टार्ट फ्रेम आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। ठीक है ना। देखिए मैं 45 से मेरा की फ्रेम स्टार्ट हो रहा है। ठीक है ना। काफ़ी सारा लॉन्ग हो गया ना, लेकिन बाय द वे मैंने इतना तक ही इसे सेट करके रखा है, तो मैं इसे चेंज नहीं कर सकता। लेकिन अगर मैं 1 प्रेस करता हूँ तो डायरेक्टली 1 तक अपने आप चला जाएगा। ठीक है ना। आप यहाँ पे 1 प्रेस कीजिएगा एंड देन आपका शुरू से 0 से आपका की फ्रेम स्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। ठीक है ना। अगर 0 प्रेस करते हैं तो 1 प्रेस करेंगे तो 1 से 45 है, तो मेरा 45 से मेरा ऑडियो स्टार्ट होगा। ओके जी।
सो मैं इतना ही रहने देता हूँ, फिर से मैं यहाँ पे एन टाइप कर देता हूँ, ये हाइड हो जाएगा, सॉरी गाइस। मैं यहाँ पे एन टाइप कर देता हूँ, ये हाइड हो जाएगा। अगर बाय द वे आपके पास अगर चाहते हैं मैं इसे क्लिक करके लाऊँ, तो यहाँ पे प्लस वाला आइकन पे क्लिक कर देंगे, अपने आप आ जाएगा, ठीक है। फिर इसे आपको ऐसे हाइड करना होता है, ठीक है जी। सो आपकी ऑडियो इंपोर्ट करने का तरीका आपने सीख लिया, ठीक है। उसके बाद मैं फिर चलता हूँ 3D व्यू में। ये मेरा हो गया सीन। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि मेरा जो बेरोजगार इंजीनियर का चैनल है, वो वहाँ पे मैंने इस वीडियो को बनाया है और डाला भी है। आप वहाँ पे इस वीडियो को देख सकते हैं और आप बता सकते हैं कैसी वीडियो है। आप देख सकते हैं पीछे की बैकग्राउंड यहाँ पे, आप यहाँ पे मैंने जस्ट ग्रीन इफेक्ट का यूज़ किया हुआ है, ठीक है ना। सो अगर मैं आपको दिखाऊँ, इसको मैंने रेंडर किया था तो ये कैसा दिख रहा था, तो कुछ इस तरह का था इसका लेआउट, देखिए यहाँ पे। ओके हाँ भैया। सो आप जाके देख सकते हैं कि वीडियो कैसी बनी है, और अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ठीक है ना, अगर अच्छी लगी तो। ओके जी, आपकी तरफ से थोड़ी बहुत हेल्प मिल जाएगी। ओके, एंड इसलिए आप देखिएगा ताकि आप उसमें से कुछ सीख सकें, कुछ देख सकें कि हाँ आखिर ये सब चीज़ें हमने यूज कैसे किया है, ठीक है ना। सो आप देख सकते हैं काफ़ी सारा मैंने यहाँ पे चीज़ें यूज़ किया है। यहाँ पे गर्ल्स के हैं, 2 भाई लोगों को, एंड देन इन दोनों का, ठीक है। यहाँ पे कैरेक्टर अब 5 कैरेक्टर का हमने यूज़ किया हुआ है। अच्छा खासा यहाँ पे सीन आपको दिख रहा है, ठीक है ना, बिल्कुल फ्रेश नज़र आ रहा है ना, ठीक है ना। ये कुछ इस तरह का मेरा पूरा का पूरा एक बस स्टैंड है यहाँ पे, और यहाँ पे ये 2 लड़के आपस में बात करते हैं, देन अब वगैरह वगैरह आप देख सकते हैं जा करके, ठीक है। पीछे ग्रीन इफेक्ट है, ग्रीन स्क्रीन मैंने लगाया हुआ है, और उनमें से कैसे चेंज किया आप देख सकते हैं, जा करके व्यू देखिए और मुझे बताइए, ठीक है जी। सो अब मैं आपको मेन पॉइंट पे लेके आता हूँ कि हमारी ऑडियो की। सो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं कि मैंने यहाँ पे ऑडियो इंपोर्ट किया हुआ है, मैं इसे प्ले करता हूँ, ठीक है। थोड़ा सा मैं इसे चुप करता हूँ। फ्रेंड्स ये मेरा सेकेंड पार्ट है, ठीक है ना, जिसे मैंने 2 पार्ट में इसे रेंडर किया था। पहला पार्ट अभी मैंने आपको दिखाया वीडियो, और ये सेकेंड पार्ट यहाँ पे मैंने ब्लेंडर में खोला हुआ है, ठीक है ना। सो मैं यहाँ पे इसे प्ले करता हूँ। अरे भैया ये तो बता दो, मुझे मारा क्यों आप लोग? ठीक है। सो मैं अब 0 पे से कैमरा व्यू में ले चलता हूँ आपको, ठीक है ना, कुछ इस तरह से कैमरा व्यू है, ठीक है। अब चलिए मैं इसे आपको प्ले करता हूँ, चलिए यहाँ पे, भैया ये तो बता दो। ठीक है। अब यहाँ पे देख रहे हैं कि बिल्कुल इसका जो साउंड है एंड देन इसका माउथ का जो लिप्स है, देन ये दोनों अच्छी तरह से चल रहे हैं। फिर से मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ, तो बता दो, मुझे मारा क्यों आप लोगों ने भैया? ठीक है। तो आप देख रहे हैं, लेकिन आप इस प्रॉब्लम को फेस इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आपको अपने ऑडियो की जो सिंक है उसे चेंज करनी होती है, ठीक है ना। अगर आपने चेंज नहीं किया है तो आप बिल्कुल इस प्रॉब्लम को फेस करेंगे। उसे कैसे चेंज करेंगे? फिर बिल्कुल सिंपल सा है, आप जस्ट यहाँ पे आइए, आप देख रहे हो एवी सिंक, ठीक है ना। जस्ट आपको यहाँ पे क्लिक करना है, आपको कुछ इस तरह का यहाँ पे मिल जाएगा, एवी सिंक, फ्रेम ड्रॉपिंग, नो सिंक, ठीक है ना। चलिए हम एक एक करके इन सब के बारे में जान लेते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे नो सिंक में मैं चलता हूँ, ठीक है ना। अब मैं जस्ट प्ले करता हूँ यहाँ से, ये तो बता दो, मुझे मारा क्यों आप लोगों ने भैया? देखो आप देख रहे हैं कि जस्ट यहाँ तक मेरी वीडियो प्ले हो गई, लेकिन इसका मुंह अभी तक खुला है, ठीक है ना। फिर से मैं प्ले करता हूँ आपको, अब ध्यान देंगे, ये तो बता दो, मुझे मारा क्यों आप लोगों ने भैया? देखिए बिल्कुल इसका माउथ और मेरे साउंड बिल्कुल एक दूसरे से अलग है, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स आपको कुछ ज़्यादा नहीं करना है, बस एक छोटी सी आपको काम करना है। यहाँ पे नो सिंक को हटा करके आपको यहाँ पे एवी सिंक करना है, ठीक है ना। फिर से मैं आपको प्ले करता हूँ यहीं से, ये तो बता दो, मुझे मारा क्यों आप लोगों ने भैया? ठीक है। देख रहे हैं ना, बिल्कुल सही तरीका से वर्क कर रहा है। तो आपको कुछ ज़्यादा नहीं करना है, बस आपको यहाँ पे आना है और एवी सिंक पे क्लिक कर देना है, ठीक है ना। अब बात करते हैं फ्रेम ड्रॉपिंग के बारे में, ठीक है ना। फ्रेम ड्रॉपिंग भी आपको दिखाता हूँ, बिल्कुल ये भी अच्छा है, इनसे काम करता है। सो मैं यहाँ पे प्ले करता हूँ, ये तो बता दो, मुझे मारा क्यों आप लोगों ने भैया? ठीक है ना। तो ये हो गई आपकी जो ऑडियो बिल्कुल स्लो चलती है, आपके की फ्रेम के साथ मैच नहीं खाती, तो आप इसका यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद से एक और यहाँ पे सेटिंग है प्लेबैक, ठीक है ना फ्रेंड्स। यहाँ पे प्लेबैक बहुत ऐसा खासा काम करता है, यहाँ पे आप प्लेबैक का यूज कर सकते हैं,
ठीक है ना। लेकिन प्लेबैक पे मैं एक अच्छी खासी वीडियो बनाने वाला हूँ, इसीलिए मैं आपको प्लेबैक नहीं बताने वाला हूँ आज के दिन, ठीक है ना। सो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं और भी सारे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आता रहता हूँ, ठीक है ना। और वीडियो को शेयर ज़रूर करें अपने फेसबुक पे या फिर अपने व्हाट्सएप पे, जहाँ आपको दिल करे शेयर करें अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो। एंड प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल। बाय बाय।